Now I'm starting chapter genetics, some basic fundamentals. Whenever a child is born, the family members usually start comparing the child's appearance as to whom he or she resembles more. All this, although a matter of a chance, is governed by certain laws. This chapter presents some fundamentals of genetics, including Mendel's law of inheritance as investigated in the syllabus. In order to properly understand Mendel's law of inheritance and the sex-linked inheritance, it is essential to know beforehand some basic aspects of genetics. So, what is genetics? Genetics is the study of heredity, that is, transmission of body features, means both similarities and differences from parents to offspring, and the laws relating to such transmission. तो genetics क्या है, माँ बाप से character बच्चों में कैसे जाते हैं, transmission of body features कैसे होता है, similarities कैसे मिलती है, माँ से बेटा या बेटी कैसे मिलती है या father से, या क्या differences हैं, इन पूरी studies को, इनके laws की study को कि transmission कैसे होता है, इसे हम genetics कहते हैं. तो जेनेटिक्स इज़ द स्टडी ऑफ हेरिडिटी, दैट इज ट्रांसमिशन ऑफ बॉडी फीचर्स फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग. नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट ग्रेगर जॉन मेंडल, एन ऑस्ट्रेलियन मॉन्क एंड फादर ऑफ जेनेटिक्स. ग्रेगर जॉन मेंडल वॉज बॉर्न इन अ पीसेंट फैमिली. ही हैड हिज अर्ली एजुकेशन इन अ मॉनेस्ट्री एंड लेटर ही स्टडीज साइंस एंड मैथमेटिक्स एट यूनिवर्सिटी ऑफ वाइना. ही वॉन्टेड टू बी अ टीचर बट लक डिड नॉट फॉलो हिम favor him and he failed in the examination of teaching certificate, but what he discovered later has made him a teacher of teachers. He had returned to his monastery and spent the rest of his life as an abbot. The monastery had a lovely garden which satisfied his urge to understand some secret of nature regarding the inheritance of certain features in garden pea. His findings are now called as Mendel's law of inheritance. The modern application of genetics. Genetic engineering is the technique to which the genetic constitution of an organism, that is bacterium, is altered by introducing new genes into its chromosome. तो genetic engineering एक ऐसी technique है जिसमें कि हम किसी organism में, for example bacteria में, उसके अंदर जीन्स जो है उनको चेंज कर सकते हैं, क्रोमोसोम में कोई जीन नया ऐड कर सकते हैं या कोई जीन डिलीट कर सकते हैं. तो इस तरीके से हम जो ऑर्गेनिज्म बनाते हैं उसको जीएमओ कहते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म. प्लांट बनाते हैं तो ट्रांसजेनिक प्लांट कहते हैं, और एनिमल बनाते हैं तो ट्रांसजेनिक एनिमल्स कहते हैं. जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, दैट इज जीएमओ, थस प्रोड्यूस इज ग्रोन टू मल्टीप्लाई फास्ट एंड द जीन प्रोडक्ट इज ऑब्टेन इन लार्ज क्वान्टिटीज. The hormone insulin was the first for such product. The insulin producing genes of mammals has been successfully introduced in certain bacteria which have been made to produce it. Genetic counseling is yet another practical aspect. Newly married couple are advised to consult a specialist regarding the possibilities of any undesirable traits, means character, which their children might inherit. Disease like hemophilia, that is bleeder's disease with a tendency to bleed freely from even a slight wound, thalassemia and sickle cell anemia with defective hemoglobin are example of genetic disease which can be prevented to some extent by proper genetic matching of the prospective parents. तो जेनेटिक काउंसलिंग भी आज की डेट में बहुत ज़रूरी है. अगर मदर फादर में से किसी को कोई हेरिडिटरी बीमारी है ऐसी है जो जनरेशन टू जनरेशन जा सकती है, जैसे एक हीमोफीलिया डिजीज़ होती है जिसमें बॉडी में कहीं कट लग जाए तो ब्लीडिंग स्टॉप नहीं होती, खून का बहना नहीं रुकता, क्योंकि ब्लड को जमाने के लिए, जो थक्का जमाने के लिए फैक्टर होता है क्लॉटिंग फैक्टर, वो नहीं पाया जाता. तो इस तरीके के डिफेक्टिव जीन अगर बेबी में जा रहे होंगे तो पहले से काउंसलिंग करके पता लगाया जा सकता है कि मदर फादर में अगर दोनों में ये जीन है तो ऐसे लोगों को मैरिज करने की सलाह नहीं दी जाती है. और एक हेल्दी और एक अनहेल्दी हो तो मैरिज में हेल्दी जीन ही एक्सप्रेस होता है स्ट्रॉन्ग वाला, तो ऐसे लोगों में काउंसलिंग से काफ़ी फ़ायदा होता है. तो नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट हेरिडिटी. The term heredity may be defined as transmission of genetically based characters from parents to offspring or the genetic constitution of an individual. तो heredity क्या है,
ट्रांसमिशन ऑफ जेनेटिकली बेस्ड करेक्टर फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग, माँ बाप से बच्चों में करेक्टर जो जाते हैं उसकी साइंस को हेरिडिटी कहते हैं। लाइफ बिगेट्स लाइक, इट मीन्स दैट यंग वंस लुक लाइक देयर पेरेंट्स, दैट इज कैट प्रोड्यूस कैट एंड नॉट डॉग। अ मैंगो ट्री सीड जर्मिनेट इन टू अ मैंगो ट्री, ह्यूमन गिव बर्थ ओनली टू ह्यूमन्स एंड नॉट टू एप्स। इवन द कट बैक्टीरिया विच ग्रो इन मिल्क अंडर गो हंड्रेड्स ऑफ जनरेशन ईच डे एंड कंटिन्यू टू प्रोड्यूस द सेम टाइप ऑफ बैक्टीरिया एंड नॉट ऑफ एनी डिफरेंट टाइप। तो जैसे पेरेंट्स होते हैं उसी तरीके से उनके ऑफस्प्रिंग चाइल्ड होते हैं। लाइक बिगेट्स लाइक एंड येट दे आर वेरिएशंस। ऑल ऑर्गेनिज्म वेदर एनिमल प्लांट और माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस देयर ओन काइंड थ्रू रिप्रोडक्शन, बट द ऑफस्प्रिंग आर नेवर आइडेंटिकल टू देयर पेरेंट्स। सम डिफरेंसेज हाउएवर स्मॉल इट मे बी इज फाउंड इन देम। हालांकि जो बच्चे होते हैं वो अपने पेरेंट्स जैसे दिखाई देते हैं लेकिन फिर भी उनमें काफ़ी डिफरेंसेस होते हैं। ट्विंस को छोड़कर कोई भी दो बच्चे या दो ऑर्गेनिज्म एक जैसे दिखाई नहीं देते हैं। वेरिएशन इन पॉपुलेशन, ह्यूमन बींग एज अ स्पीशीज शेयर मैनी मेन करेक्टर और ट्रेड्स अमंग दम सेल्फ विच आइडेंटिफाई द स्पीशीज होमोसेपियंस। तो ह्यूमन कहीं का भी हो, ह्यूमन का साइंटिफिक नेम जूलॉजिकल नेम है होमोसेपियंस, होमोजीनस है, सेपियंस स्पीशीज है। तो कहीं का भी ह्यूमन हो वो सब एक से ही ह्यूमन दिखते हैं, बस थोड़े से डिफरेंसेस होते हैं मगर बॉडी स्ट्रक्चर वगैरह सब सेम होता है। येट द वेरियस रेसेज और ट्राइब्स लुक डिफरेंट इन सेवरल फीचर्स, इवन विद इन द सेम रेस और ट्राइब द इंडिविजुअल नंबर इन द पॉपुलेशन शो डिफरेंसेस। फर्दर विद इन अ फैमिली मेंबर शो डिफरेंसेस इन बॉडी फीचर्स।